चेंजिंग वेदर है भाई, मौसम बदल रहा है, हमारी तबीयत खराब हो गई। कोल्ड कफ कॉमन, कोल्ड भाई, गले सटकने में दर्द, गले में दर्द, ये सब चीजें बहुत कॉमन है। जुकाम बहुत कॉमन है। एक तरीका, एक नुस्खा, सब सॉल्यूशन। पानी को उबालने रख दो, उसके अंदर 2 चम्मच काली मिर्च डाल दो। देखो ये बेसिकली नेक्स्ट लेवल एंटीऑक्सीडेंट है। तुम्हारा जो छाती जम रखी होगी ना, सब सॉल्व हो जाएगा। अदरक डालो 5 से 6, इलायची भी डाल दो, तुलसी भी डाल दो 5 से 6। उसके अंदर तुम्हें 1 चम्मच ड्राई हल्दी डालनी है, मिक्स करो, पियो।